নবম শ্রেণীর ভাই এবং ভী মানুষ সর্বপ্রথমে সুস্বাগত তথা অভিনন্দন। আমি পূর্বকালাংশে সমাজ সম্পর্কের আমি পড়িলে সংক্ষেপে সমাজ বিষয়ে, সমাজ হচ্ছে ছ প্রকার, কিপরি আমি সমাজ নিরূপণ করে পারিবা সে সম্পর্কের পাঠ পড়িলে, তবে দুই বা ততোধিক পরস্পর সম্বন্ধ থিবা দুই বা ততোধিক দুই বা পরস্পর সম্বন্ধ থিবা দুই বা ততোধিক পদকু এক পদরে পরিণত করিবাকু সমাজ কুহাযায়। তবে পিলা মানে পরস্পর সম্বন্ধ থিবা দুই বা ততোধিক পদকু এক পদরে প্রকাশ করিবার নাম হচ্ছে সমাজ। তবে কোন কহিলে পরস্পর সম্বন্ধ থিবা দুই বা ততোধিক পদকু এক পদরে প্রকাশ করিবার নাম হচ্ছে সমাজ। সমাজ প্রক্রিয়ারে সম্পর্কিত পদগুলিক হলে সমস্ত পদ, পূর্ব পদ, পর পদ বা উত্তর পদ। তবে আমি সমাজে সমাজ সহিত সম্পর্কিত পদগুলিক কে কে দিলে না সমস্ত পদ, পূর্ব পদ, পর পদ বা উত্তর পদ। তবে সমস্ত পদ আমি তাহা কইবা সমাজে পদগুলিক মিলিত হয়ে যে পদ সৃষ্টি করতে তাহলে সমস্ত পদ কুহযায়। তবে সমাজে পদগুলিক মিলিত হয়ে যে পদ সৃষ্টি করতে তাহলে সমস্ত পদ কুহযায়। বা সংক্ষেপে বা অন্য ভাষায় আমি কহিপার সমাজ নিষ্পন্ন পদক সমস্ত পদ কুহযায়। সমাজ নিষ্পন্ন পদক সমস্ত পদ কুহযায়। উদাহরণ নিয়ে যে সিংহ চিহ্নিত আসন, সিংহ চিহ্নিত আসন হল সিংহাসন, সিংহ চিহ্নিত আসন হল সিংহাসন, অর্থাৎ এই সিংহাসন হচ্ছে সমস্ত পদ, অর্থাৎ সিংহাসন হচ্ছে সমস্ত পদ। এই সিংহাসনরে সিংহ হচ্ছে পূর্ব পদ, আসন হচ্ছে পর পদ বা উত্তর পদ। সিংহ হচ্ছে পূর্ব পদ, আসন হচ্ছে পর পদ বা উত্তর পদ। তবে সিংহ হচ্ছে পূর্ব পদ এবং আসন হচ্ছে পর পদ বা উত্তর পদ। তবে সমস্ত পদ যে পদগুলিকর মিশ্রণে সমস্ত পদ গঠিত হুয়ে তাহলে কোণ কুহযায়, সেই পদগুলিকে কোণ কুহযায়, গোটিয়ে গোটিয়ে সমস্ত মান পদ কুহযায়। তবে সে সমস্ত মান পদগুলিক দেখ সিংহ আউ আসন, সিংহ গোটে সমস্যমান পদ এবং আসন মধ্যে গোটে সমস্যমান পদ। সিংহ গোটিয়ে সমস্যমান পদ এবং আসন গোটিয়ে হচ্ছে মধ্যে সমস্যমান পদ। পিলা মানে বুঝিপারিল? তবে সিংহ গোটে সমস্যমান পদ এবং আসন মধ্যে গোটে সমস্যমান। সমাজ অন্তর্গত পদ মানকর পরস্পর সম্বন্ধ জানিবা পাই যে বাক্য পড়া যায় তাহাকে বিগ্রহ বাক্য কুহযায়। তবে বিগ্রহ বাক্য আমি কোন করিপারিবা না ব্যাস বাক্য বা সমাজ বাক্য মধ্যে বলে কহিথাও। তবে আমি সমাজকে গত কালাংশে মু কহিছি সমাজকে ছ ভাগে বিভক্ত করা যাইছি, তৎপুরুষ, কর্মধারয়, দীর্ঘ, দ্বন্দ্ব, বহুব্রী, অবৈভাব। এ সম্পর্কে সংক্ষেপে মধ্যে তোমাকে আলোচনা করছি। অবৈভাব সমাজর কোণ হুয়ে না যেটি অবৈভাব সমাজের পূর্ব পদর প্রাধান্য রয়েছে। অবৈভাব সমাজে কোণ হয়ে না পূর্ব পদর প্রাধান্য নহে, অর্থাৎ ইয়ে পূর্ব পদ প্রধান বলে কুহযায়। তবে অবৈভাব সমাজে কুছি যে পূর্ব পদর রহবা সহিত কোণ না যেতে গুড়ি আমার উপসর্গ রয়েছে সে উপসর্গ
से समास रे आमे सहजे कोइ परबा ये हला अविभाव समास तबे द्विगु समास संपर्क कोइथिली जे उठारे कि हमर संख्या जणा पड़े संख्या वाचक जणा पड़ी था से द्विगु समास हे ये त्रिफला रो समाहार द्विगु समास तबे ए द्विगु एवं अविभाव समास ये हला पूर्व पद को प्राधान्य देई थाए का को प्राधान्य देई थाए ना पूर्व पद को प्राधान्य देई थाए तबे तत्पुरुष समास एवं कर्मधारय समास ये उत्तर पद प्राधान्य रो थिबारो यहा को उत्तर पद प्रधान करि कहा जाय तत्पुरुष समास होचि द्वितीया ठार सप्तमी पर्यंत विभक्ति को कोन कहा जाय आ तत्पुरुष समास अंतर्गत कहा जाय छि तब तत्पुरुष को पुणि छ भाग रे व्यक्त करै छि परे मु आलोचना करि तबे कर्मधारय असंख्य प्रम कहितलि जे कि तुलना करा जाय जोटा तुलना होची से हा कर्मधारय समास अंतर्भुक्त एवं द्वंद्व जो कि द्वंद्व होची अर्थात उभय पदर प्रधान भिन्न होची कारण ले हा उभय पद प्राधान्य तबे द्वंद्व फुल फल फुल फल बाट घाट बाट घाट किंतु बहुव्रीहि समास कोण हे थाए एने समास समान पद द त उपरे प्राधान्य दिया जाय नथाय ए गत काल प्रबोधन कहिछि सक्रिय जते बेले मु इमिति समास निरूपण करय कथा कहिथिले सेते बेले मु आलोचना करथिले जे स्वतंत्र अर्थ ए उपरे गुरुत्व देखाय तेणु बहुव्रीहि समास को कोन कहा जाय अन्य अर्थ प्रधान बोली कहा जाय उदाहरण देखिले दशानन जहाज दशानन कहले एठी दश एवं आनन एमाने गोटे गोटे कोण पद समस्त मान पद किंतु ए समस्त मान पदर कौनसी अर्थ उपरे प्राधान्य दिया गला नाही काहा उपरे प्राधान्य दिया गला ना स्वतंत्र उपरे प्राधान्य दिया गला तबे स्वतंत्र अर्थ उपरे प्राधान्य दिया गला अर्थात दश आनन उपरे आवन को बुझा गला अर्थात स्वतंत्र अर्थ को से कोण कला गुरुत्व प्रदान कला पुणे आगे उदाहरण दिले बिना पानी बिना तबे बिना गोटे समस्त मान पद एवं पानी गोटे समस्त मान पद तबे समस्त मान पदर कौनसी अर्थ उपरे गुरुत्व प्रदान करागला नाही तबे बिना पानी अर्थात माता सरस्वती कथा कहगला तबे यह बहुव्रीहि समास को कोन कहा जाय अन्य अर्थ प्रदान बोले मध्य कहा जाय तबे पिला माने आमे देखिबा तत्पुरुष समास द्वितीया ठार सप्तमी पर्यंत विभक्ति युक्त विशेष पद सहित विशेष्य किंवा विशेषण पद विशेष्य किंवा विशेषण पदर समास रहि परस्पर अर्थर प्राधान्य रहिले तत्पुरुष समास हुए कौन कहले ना द्वितीया ठार सप्तमी पर्यंत विभक्ति युक्त विशेष्य पद सहित विशेष किंबा विशेषण पदर समास होई पर पदर अर्थर प्राधान्य रहिले तत्पुरुष समास होए एहार समस्त पदरे पूर्व पदर विभक्ति युक्त विभक्ति कोन होचि विभक्ति चिन्ह लोप पाए ते द्वितीय तत्पुरुष समास गृह को आगत तबे गृह हला पूर्व पद एवं आगत हला पर पद बा उत्तर पद तबे पूर्व पदर विभक्ति चिन्ह ल तबे कुं कु मानं कु तबे द्वितीय विभक्ति चिन्ह पूर्व कु आगत तबे ए कु द्वितीय विभक्ति चिन्ह कि कोन जो मिले ल पाइब कोन हो गृह आगत दुख कु प्राप्त दुख प्राप्त तबे दुख हला पूर्व पद प्राप्त हला उत्तर पद बा पर पद तबे दुख को पूर्व पद रो विभक्ति चिन्ह लगे जीवो तबे दुख बुझेला मिले तबे एहा पूर्व पद रा कोन हला ए पूर्व कोन हला ल पाई गला तबे आसो आमे तृतीय तत्पुरुष से एका सूत्र जे विभक्त पूर्व पद रो विभक्ति चिन्ह लगे जीवो तबे स्वर द्वारा आहत स्वर द्वारा पूर्व पद आहत हला पर पद तबे द्वारा रे द्वारा जई एहा तृतीय विभक्ति रो चिन्ह पिला माने विभक्ति चिन्ह प्रति
तबे पूर्व पदर विभक्ति चिन्ह लग पाइबो तबे निमित्त तबे उत्तर शब्द रे लग तबे देवन को अर्पित देवा कीत तबे एटी पूर्व पदर देव अर्पित हला पर पद तबे एटी कुंकु तबे चतुर्थ विभक्ति रो चिन्ह निमित्त कुंकु मानकु तबे देवा कीत हला तबे आसला पंचमी विभक्ति पंचमी विभक्ति का सिरा पंचमी विभक्ति जोठी की विच्छिन्न है जीव बुद्धकर पतित बुद्ध पतित तबे रु धारु मानक धारु पंचमी विभक्ति चिन्ह तबे बुद्धकर ए रु विभक्ति चिन्ह टी लपाई गला बुद्ध पतित हैला जन्म रु अंध इमिति अंध न जन्म रु अंध जन्म हला पूर्व पद अंध हैला पर पद तबे रु एठी कोन हैला विभक्ति चिन्ह की लोप पाई गला तबे जन्म अंध एबे अस षष्ठी तत्पुरुष समास गां मुंड हंस मानकर राजा राज हंस तबे हंस मानकर राजा ते मानकर मानकर हेला कोन जे कोन हेला मानकर विभक्ति चिन्ह लोप पाई गला तब पिला माने गारंग तब पिला माने एठारे पूर्व पदर र सठी व्यक्ति चिन्ह वन कर मान कर तण र जे कोन हिबो ल पाई जीवो अर्ध मध्यम पूर्व अपर प्रवृत्ति पद समस्त पद रे पूर्व पद होइथा तबे चंद्रर अर्ध तबे कोण आइ जीव ना अर्ध चंद्र तबे पिला माने तबे अर्ध हेबो मध्य पूर्व अपर प्रवृत्ति पद समस्त पद रे कोण हे जीव पूर्व पद होइ जीव अहमर मध्य अहमर मध्य कौन जीव मध्यान्न तबे एई परी ए पूर्व पद हेजो षष्ठी तत्पुरुष समास राजा शब्द समस्त पद रे राज रे परिणत हे जाय पिला माने ध्यान देबा षष्ठी तत्पुरुष समास राजा शब्द समस्त पद रे राज रे परिणत हे जाय हंस मानकर राजा हंस मानकर राजा तबे कोण जीव राजाटा राजीव राज्य हंस तबे स्त्रीलिंग वाचक शब्द समस्त पद रे पुलिंग रूपांतरित हुए तबे देखो हंसीर लिंग हंसीर लिंग तबे हंस हंसी हला स्त्रीलिंग ये हला हंस हला पुलिंग तबे हंस लिंग हे जीव तबे एबे सप्तमी तत्पुरुष समास तत्पुरुष तबे उदाहरण दे परला साहित्य रे निपुण साहित्य रे निपुण तबे रे हला रे ठारे मानक ठारे ये सप्तमी विभक्ति चिन्ह तबे साहित्य निपुण तबे सप्तमी विभक्ति चिन्ह विभक्ति चिन्ह पूर्व पद रे कोन हला ल पाइला साहित्य निपुण तबे पिला माने एबे आमे नय तत्पुरुष समास जानिबा नय तत्पुरुष समास होचे तत्पुरुष समास से निषेध अर्थ रे नय तत्पुरुष समास हेथाय तबे एहा एको नास्तिवाचक एहा एको नास्तिवाचक अव्यय न परे सर्वनाम थले दंतन स्थान रे अन हुए दंतन परे व्यंजन वर्ण थले दंतन स्थान रे ओ हुए न आबिळ अनाबिळ न उचित अनुचित
ओ बाटो न बाटो ओ बाटो ये हला नवा तत्पुरुष समास न असारिया अण असारिया न हळदिया अण हळदिया तबे एबे आमे उपपद तत्पुरुष समास संपर्क रे जानिबा तबे पद गढ़िया पाई केतेक पद गढ़िया पाई धातु पूर्व रे अन्य गटे पद जप करा जाय ताहाकु उपपद कहा जाय तबे मधुपान करे जेसे मधुप मधुपान करे जेसे मधुप कुळ बुडाए जे कुळ बुडा तबे उपपद सहित धातु अथवा क्रिया निष्पन्न अन्य पद जो समास होए ताकु उपपद तत्पुरुष समास कहा जाए अलोक समास का कहा जाए जो समास रे समस्त पद रे विभक्ति चिन्ह लुप्त हुए नाही ताकु अलोक समास कहंती तबे अलोक समास कौन हेबो कौनसी विभक्ति चिन्ह लोप पाइबो नाही अंते बास करे जे अंते बास करे जे अंते बासी बने चरे जे बने चर तबे पिला माने आज तत्पुरुष समास संपर्क रे आमे पाठ कले तेनो तुम मानको किछि मु एच डब्ल्यू दउछि से एच डब्ल्यू आसंता कालांश रे करि देखाइबो आज पई पाठ पढा को एठि रखे तुमको मु किछि एच डब्ल्यू दउछि तबे पिला माने तुम मानको एच डब्ल्यू मु देले तुम बहिर अनुशीलनी 1 2 3 4 5 करिवो एवं किछि जदि डाउट थाय तबे फोन जोगे जोगाजोग करिवो आज तुमे माने सहयोग करथिबारो तुम मानको अशेष अशेष धन्यवाद जय जगन्नाथ।